आरएसएस पूरे देश में, आप मुंबई से लेकर दिल्ली से लेकर बाकी सब जगह, वो समझते हैं बांग्लाभाषी लोग मतलब ही बांग्लादेश, ये प्रचार किए हैं। और दूसरा है बांग्लादेश से अगर जो कुछ आए हैं तो समझते वो मुसलमान है, चूँकि वो समझते हैं पाकिस्तान बनाने के लिए आया है, इस तरह से एक दिमाग में जहर घोला गया है। जबकि पाकिस्तान या बांग्लादेश चूँकि मुस्लिम डोमिनेट कंट्री है, वहाँ से जो आए हैं वो हिंदूज हैं। We have with us none less than Mohammed Salim Saab, former member of parliament and senior member of the Communist Party of India Marxist. So very critical point that we are in Bengal and in India today. First question, post Supreme Court judgment on the Babri Masjid Ayodhya dispute, how do you see the Indian polity as a senior communist leader who just happens to be a Muslim? You have to make a very critical appreciation of this judgment. So the day one, we told it that this is a verdict, not a justice. Verdict is delivered, but justice is not. And you have to ensure that on the basis of constitution, because equality before law, and constitution's work is to, and all the constitutional institutions must go by the guidelines set up by the constitution. So it's not a question of faith, it's not a question of who came earlier, who came later, it's not a question of what is going to be the public perception. The Supreme Court is saying that criminality was there, it was demolished, so injustice was done, but okay, it's a criminal case. So on title suit, why you reward then? And you can't go by the incidents which took place before the constitution came into place. Now is India, union state, we are guided by our constitution. There is a serious sense of sadness, anger among the Muslim community today after the judgment, including the feeling that they're not even able to express themselves because of the kind of intimidation, the assumed intimidation and all of that. This is not healthy for any democracy. This is a clear case of class division. The rich, super rich, the highly educated, well-placed, they tried to find some opportunities in this. And the rest of the people, and most of them, 99.5%, they're helpless. And unfortunately, those religious leaders also who used to make high-sounding words all these years, all of a sudden, some of them are being seen in collaboration with most of them in league with it. So this is how this is the institution functions. This is how the establishment functions. So they are trying to part of the establishment. You can't lock down entire state for just in Jammu Kashmir and Kashmir Valley. Similarly, you can't put everybody behind the bar. You can't put everybody that you do. You can't protest. You can't think. You can't oppose. You can't object. Ultimately, if their version, if their voice is not being heard, so they will try to find out some other avenues, which is very harmful for a democratic polity. So this is what is my worryness. ये जो ना इंसाफी की एक भावना पैदा हो गई है हमारे अल्पसंख्यकों में, इसके बारे में सलीम साहब, विपक्ष क्या अपना ऐतिहासिक जो जिम्मेदारी है वो अपना रहा है? विपक्ष को ये काम करना ही पड़ेगा, लेकिन दिक्कत इस बात की है कि आज लोकसभा चुनाव के बाद से ऐसी स्थिति बनी है, जो हकीकत है, जो इस चुनाव में भी देखा गया, सरकार गठन में देखा गया, कि विपक्ष फैसला लेने में कतरा रही है और वो लोगों के अंदर जो हेल्पलेसनेस है उसके साथ साथ रेस्टलेसनेस पैदा करेगी। और इसलिए मैं समझता हूँ कि ये ज़रूरी है कि विपक्ष अपनी जिम्मेदारी, हम जहाँ तक ये कह सकते हैं कि वामपंथी पक्ष या जो कम्युनिस्ट पार्टी या CPIM है, हमारे तरफ से हम कोशिश कर रहे हैं, हमारे जो भी क्षमता है, लेकिन देखो दक्षिणपंथी का जब राइज होता है ना, तो वो पहले वामपंथियों को विलेन बनाते हैं और इस देश में एक अच्छे खासे लोगों को ये बताया गया कि जैसे ये देश विरोधी है, जैसे जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में आपने देखा कि ये टुकड़े टुकड़े जाएंगे, लेकिन वामपंथियों के अंदर ही ये सोच भी है, ये लक्ष्य भी है और ये हिम्मत भी है कि वो सड़क में उतर करके विरोध कर सकते हैं, सच्चाई का साथ दे सकते हैं और न्याय के बारे में, हक के बारे में बोल सकते हैं। बंगाल के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे, क्योंकि बंगाल की परिस्थिति लोकसभा चुनाव के बाद बहुत ही गंभीर हो गई थी। किसी की अपेक्षा ही नहीं थी कि बंगाल जैसे राज्य में, जो इतना पुरोगामी राज्य है, जहाँ पे फॉर 34 years वी हैड अ लेफ्ट गवर्नमेंट हियर, एंड सडनली यू फाइंड द बीजेपी विनिंग 18 seats. And now you have the first bipoll, I think. अभी bipoll आ रहा है November 25 को. तो अभी बंगाल की परिस्थिति क्या है सामाजिक स्तर पर और राजनीतिक स्तर? देखिए, एक तो लोकसभा चुनाव जो जनता की जो मुद्दा थी, किसान की, किसानी की, खेती की, रोजगार की, उसको पीछे धकेल करके पुलवामा, बालाकोट, भारत पाकिस्तान, हिंदू मुसलमान, ये करने की कोशिश की गई, जो बहुत घातक था, लेकिन एक सैफ्रॉन
जो है पेट्रियटिज्म के नाम पर, जो हमारा जो लोगों की एकताबद्ध जो भारत के तमाम लोगों के अंदर आज़ादी के समय पर जो भावना पैदा हुआ था, जो आइडिया ऑफ इंडिया है, उसको तोड़ करके और उसको एक के विरोध में दूसरे को दुश्मनी के वातावरण बना करके और मीडिया मैनेज ऐसे किया गया, इलेक्शन मशीनरीज को ऐसे मैनेज किया गया, तो और बंगाल की जहाँ तक स्थिति है, ये सब तो पूरे देश में हुआ और देश की स्थिति आप समझ रहे हैं, लेकिन बंगाल में क्या हुआ, ये करने से पहले वामपंथियों को पिछले 8-10 साल से पहले किनारा कैसे किया गया। अब आप देखो जब इमोटिव इश्यूज को सामने लिया जाता है, अब सबरीमाला मामले को लेकर के आप देखो केरल में किस तरह से हुआ, वहाँ तो हमारी सरकार है फिर भी लोकसभा चुनाव में एक ऐसे परसेंटेज शिफ्ट हो गया जिससे हमारा नतीजा खराब हुआ, ये बहुत कैलकुलेटेड वेज होता है। त्रिपुरा में आप देखो, तो ये नहीं है कि अचानक CPIM खत्म हो गया, लेफ्ट खत्म हो गया, जो इलेक्शन बड़े पैसे का खेल हो गया, तकनीक का खेल हो गया, मीडिया मैनेजमेंट का खेल हो गया, और प्रोपेगेंडा इस तरह से है कि जो इमोशनल इश्यूज है, जो रियल इश्यूज नहीं, तो उसमें लेफ्ट के लिए दिक्कत होता है। जब राइज ऑफ राइट होता है तो ये सीसॉ की तरह है, जाहिर बात है कि लेफ्ट नीचे आएगा तभी राइट ऊपर जाएगा। आज जो पूरे देश में आप दक्षिणपंथी का उभार देख रहे हो तो वो वामपंथियों का कमज़ोर होना ही है, तो इसलिए हमारा ये कोशिश है और ये बंगाल से ही होगा कि जो वामपंथी हमारे पुराने समर्थक हैं, हमारे जो हमदर्द हैं, जो जिनके साथ ये धोखाबाजी हो ऐसे लगेगा, तो उनकी जो समस्या है उसको लेकर, चाहे अब ये फुलबुल वाला तूफान आए, चाहे बाढ़ आए, चाहे ये डेंगू का आफत हो, चाहे NRC का सवाल हो, चाहे लोगों की आम जनता की जो परेशानी है आर्थिक स्थिति को, वो लेकर के हम लड़ रहे हैं और हम लड़ेंगे और हम बढ़ेंगे, ये आपको कह सकते हैं। अभी धीरे धीरे नज़र आ रहा है, जैसे बंगाल में अगर बारीकी से देखो तो भारतीय जनता पार्टी भी ये मुद्दे से लेकर पीछे हटने की कोशिश कर रही है, ऐसे लग रहा है। पता नहीं, वो लोग तो बदलते रहते अपने रवैया, बट लेकिन जुलाई अगस्त सितंबर क्लियर कट स्टेटमेंट्स कि हम NRC लाएंगे, बंगाल में लाएंगे। अभी आप देखिए दिलीप घोष वगैरह के स्टेटमेंट, VHP के लोकल लीडर्स के स्टेटमेंट, तो कह रहे हैं कि यहाँ पे तो हमको नुकसान है NRC लाने से। तो आपका कहीं ना कहीं कैंपेन भी सफल रहा होगा, मगर कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि आसाम का जो एक तजुर्बा रहा है NRC को लेके, जहाँ पे एक हद के बाद सबके खिलाफ हो जाता है पूरा, ये गिनाना आप शुरू करेंगे, पुरावा मांगेंगे, डॉक्यूमेंट्स मांगेंगे, तो कोई ऐसा तबका नहीं है जो इससे बचता है। और ज़्यादातर जो मेहनत का वर्ग है, जो मतलब जिसके पास न ज़मीन है न घर है, जो मतलब आप कहाँ से बर्थ सर्टिफिकेट लाएंगे, आप कहाँ से पट्टा का ही डॉक्यूमेंट लाएंगे, गांव वाला सर्टिफिकेट को भी आपने, तो लोगों ने देखा कि बंगाल में भी 19 लाख लोग जो बाहर रह गए, उसमें से बहुत सारे लोग ऐसे नहीं थे सबके सब मुसलमान थे, जो आपने एक भय और एक भूत पैदा किया था। तो डू यू थिंक कि बंगाल में एक एंटी NRC सेंटिमेंट पैदा हुआ? आपने आपने सही कहा, तीसरा रंग लाती है ना पत्थरों में भिजाने के बाद, सुरखरू होते हैं इंसान ठोकरे खाने के बाद। और हमने यहाँ पे वो नारा भी यही दिया है कि आसाम से शिक्षा लो और NRC के विरोध करो, क्योंकि ये BJP या संघ परिवार, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल और पॉलिटिकल इशू है उसको वो इस तरह से एक टैक्टिकल इशू समझते हैं कि इलेक्ट्रल टैक्टिकल इशू है। और आसाम में ऐसा किए, वो जो बंगला भाषी लोग थे उनके अंदर जो पूर्व बंगाल से आए हुए हैं, ईस्ट पाकिस्तान से या ईस्ट बंगाल से या बांग्लादेश से, उनको ये कहने लगे कि हम तुमको शरणार्थी बोल करके नागरिकता देंगे। और जो असमीज स्पीकिंग जो लोग हैं उनको, जैसे ब्रह्मपुत्र घाटी में, वहाँ वो कहे कि जो भी उधर से आए हैं उनको बुढ़िया बिस्तर लेकर के भेज देंगे। मोदी जी खुद कहें, लोकसभा चुनाव से पहले कहें, लेकिन उसके बाद क्या होता है, बोलना आसान होता है, करना तो आपको कानून से करना पड़ेगा। इसलिए बंगाल में पिछले 2-3 लोकसभा चुनाव के बाद, लोकसभा चुनाव तक ये कुछ नहीं कहे, लोकसभा चुनाव के बाद एक जैसे डरावना भाव पैदा करने के लिए कोशिश की है, एंड दे स्टार्ट थ्रेटनिंग, कि पहले कहते 2 करोड़ लोगों को हम सीमा के पार भेज देंगे, पहले वो वहाँ भी ऐसे कहते थे 4 मिलियन लोगों को हम बाहर निकाल देंगे, तो फिर NRC को कह जाएगा तुम्हें मालूम है 2 करोड़ विदेशी हैं। RSS पूरे देश में, आप मुंबई से लेकर दिल्ली से लेकर बाकी सब जगह, वो समझते हैं बंगला भाषी लोग मतलब ही बांग्लादेश, ये प्रचार किए हैं। और दूसरा है बांग्लादेश से अगर जो कुछ आए हैं तो समझते हैं वो मुसलमान है, चूँकि वो समझते हैं पाकिस्तान बनाने के लिए आया है, इस तरह से एक दिमाग में जहर घोला गया है। जबकि पाकिस्तान या बांग्लादेश चूँकि मुस्लिम डोमिनेट कंट्री है, वहाँ से जो आए हैं वो हिंदूज हैं, पहले या बाद में भी, तो इसलिए उनका परेशानी ज़्यादा है। ये 40 लाख में भी वही देखा गया आसाम में NRC छूट, और 19 लाख में भी वही देखा जा रहा है, डिटेंशन कैम्प में वही देखा जा रहा है, डिटेंशन कैम्प में मौतें जो हुई वो भी वही देख रहे हैं। आपको अच्छी तरह से मालूम है, आपकी संस्था भी वहाँ पे काम किए आसाम में। हालांकि हम जब वहाँ पे काम शुरू किए, हमें तो दिक्कत हो रही थी कि NRC जैसा कुछ होना नहीं चाहिए, मगर वहाँ के लोगों में एक सुलह था, एक समझौता थी, उसमें वामपंथी भी थे, तो ठीक है हमने मान लिया।
वहाँ पे कम से कम एक सेंटिमेंट था कि 1971 का कट ऑफ डेट आसाम अकॉर्ड, मगर बाकी देश में आप कौन सा कट ऑफ डेट? ये आपने सही कहा, चूंकि आसाम अकॉर्ड, उससे आसाम एजिटेशन, और वहाँ जब नेली जैसे कांड हुए और जब वहाँ पे असमीज और बंगालीज के अंदर जिस तरह से हुआ, तो दैट वाज अ कॉम्प्रोमाइज फॉर्मूला रिस्टोर्ड, इट वाज अ कॉम्प्रोमाइज, और वो ओनली फॉर द स्टेट, वो चाह रहे थे 1950 कट ऑफ डेट, तो वो हमारा एक जीत था कि इंसानियत के नाते उसको 71 किया गया, और 71 कट ऑफ डेट बंगाल के लिए वो नहीं है, 27 जनवरी 1950 वो ये कट ऑफ हो सकता है, तो आप सोचिए कि नहीं, और संविधान में ये लिखा गया है कि 1987 के पहले अगर हमारा जन्म हुआ है तो वी आर इंडियंस, ठीक है, 87 और के बाद अगर आप आए तो वन ऑफ योर पेरेंट्स, मतलब माँ या तो बाप होना चाहिए, और 2004 के बाद अगर हुआ है तो माँ या बाप होनी चाहिए, और साथ साथ दूसरे माँ बाप मतलब अदर पेरेंट शुड नॉट बी एन इलीगल इमिग्रेंट, ये कानून है, तो अभी ये कानून है देश भर में। उस आधार पे जब नेक्स्ट ईयर NPR का शुरुआत किया जाएगा, जैसे उन्होंने गेजेट नोटिफिकेशन किया, आपके घर हमारे घर कोई आएगा कहते हुए कि हम NPR में आपको रजिस्टर कर रहे हैं, तो आप किस आधार पे मुझे बाहर रखेंगे, ये मेरा सवाल है। जब कॉन्स्टिट्यूशन हमने लिया तो हमने लिखा वी द पीपल ऑफ इंडिया, करेक्ट, हमने वी द सिटीजन ऑफ इंडिया नहीं लिखा, हम पार्लियामेंटेरियंस ऑफ इंडिया भी नहीं लिखे, हिंदू मुस्लिम भी नहीं लिखे। आज आप क्या कर रहे हैं, पीपल से उसको हटा करके, मतलब हम सेंसस करते थे आदमशुमारी, आदम मतलब फिर इंसान, अब आदमशुमारी नहीं बोलते, वो पर्शियन लिंक है, जनगणना बोलते हैं, वो भी मान लिया, जन भी बात दे दिए, अब बोलते हैं पॉपुलेशन, अब जन चला गया, वो जैसा कैदी नंबर होता है ना वैसे जनसंख्या होगा। एक तीसरी बात यह है, वो अब सिटीजनशिप के नाम पर बोल रहे हैं कि पहले से वो बोल दे रहे हैं कि हम इनको देंगे, इनको नहीं देंगे, इनको निकालेंगे, तो वो एक समाज में एक उलझन पैदा करना, आपस में एक गैर विश्वास पैदा करना और नफरत पैदा करना, तो ये पॉलिटिक्स है, मैं ही बोल रहा था, तो उस मतलब ये जो आप बोले ना उलझन पैदा करना, बंगला में एक मैं अक्सर जहाँ जहाँ झारखंड सब जगह जा रहा हूँ NRC विरोधी मीटिंग कर, तो बोलता हूँ बंगला में उसको बोलते हैं भीख चाइने कुकुट ठेगा, मतलब एक फकीर अगर गया भीख मांगने की सवाली तो उसका थाला है थाली है, लेकिन ऐसा कुत्ता पाल के रखा है उसको छोड़ देने से उसके ऊपर लिपकता है, तो थैली थैला सब इधर गिर गया, तो बेचारा पैर वगैरह बोलता है भैया हमको भीख नहीं देना है, हमको तुमको अपना कुत्ता को संभाल लो, तो ये NRC के नाम में ऐसी एक एल्सिशियन डॉग की तरह उसको छोड़ दिया गया है। लोग बोलते हैं हमें रोजगार नहीं चाहिए, हमें आवास नहीं चाहिए, हमें सड़क नहीं चाहिए, बिजली नहीं चाहिए, पानी नहीं चाहिए, इन तमाम मुद्दे जो गुजरात मॉडल बोल करके और चुनाव में जो सब बड़े बड़े बात कहते हैं अच्छे दिन का, बोलते हैं हमें अच्छे दिन नहीं चाहिए, लेकिन ये बुरे दिन तो मतलब द गवर्नमेंट विच प्रॉमिस्ड 100 स्मार्ट सिटीज नॉट टॉकिंग अबाउट 100 स्मार्ट जेल्स, ये चेंज कर दिए डॉक्यूमेंट्स। बंगाल के लोग ये बात समझ रहे हैं, और यही कारण आपने जो कहा कि अब वो बोलते हैं कि नहीं NRC हम कहाँ कर रहे हैं, जबकि वो रोजाना ये धमकी देते आए। गांव में ऐसा स्थिति हो गया है कि BJP वाले अगर जाकर के भी NRC की बात करेगा तो गांव वाले दौड़ा देंगे। आप जब 50 साल से यहाँ रह रहे हो तो आप क्यों मानेंगे कि मैं 2014 या 15 के बाद आई हूँ? अभी आसाम के ये जो लोग छूट निकले हैं उसलिए परेशानी हो रहा है, मर रहे हैं क्यों और सुसाइड क्यों कर रहे हैं, चूंकि जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट सरकार को दे चुके हैं कि हमारे बाप दादा यहीं का है, अब वो कहाँ से जाकर के बांग्लादेश का डॉक्यूमेंट ले आएगा, फिर दो डॉक्यूमेंट तो नहीं हो सकता है। आखिरी सवाल, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सिस्ट किस तरह बंगाल में रीबिल्ड कर रही है, रीइमेजिन अपने आप को कर रही है, क्योंकि बाकी देश से बहुत उम्मीद है। हमने ये सवाल कहा कि पहले हमारे को हमारा पार्टी का ये जिम्मेदारी था कि हमको री इन्वेंट करना है कुछ इश्यूज को, और उसके साथ हमारा जो है रिज्यूवनेट करना है पार्टी को, उसमें जो स्टूडेंट यूथ उनको ऊपर ज़्यादा बल देना है, वो हमारे पार्टी के प्लेनम में ही फैसला हुआ था। आपने देखा अभी नवानों रोजगार के बारे में लोग गए तो लाठी बहुत कुछ लेकर के उसके ऊपर उतर आया, लेकिन नौजवानों के स्पिरिट है। कॉलेज में यूनिवर्सिटीज में लेफ्ट स्टूडेंट को घुसने नहीं दिया जाता है, जो कि बाहर के हिंदुस्तान को मालूम नहीं है, उसके बावजूद भी हम कल्चरल प्रोग्राम बाकी सब तरह से करके उनके साथ एक संपर्क साध रहे हैं, और स्टूडेंट यूथ एंटी एस्टेब्लिश्ड होते ही है एस्टेब्लिशमेंट, और रोजगार नहीं मिल रहा है, स्कॉलरशिप नहीं मिल रहा है, जो पब्लिक फंडेड एजुकेशन सिस्टम है उसको खत्म कर दिया जा रहा है। तीसरी बात है, हम मजदूर और किसान और खेतिहर मजदूरों की लड़ाई लड़ रहे हैं, अभी लॉन्ग मार्च करेंगे हम नवंबर के आखिर से दिसंबर तक, बंगाल के हर बूथ को हम छुएंगे, हर ब्लॉक में जाएंगे, और तमाम जनसंगठन एक साथ हैं, वो सिर्फ लेफ्टिस्ट नहीं हैं, जो भी एकता चाहते हैं और जनता की समस्या को चाहते हैं, और हमने अपने जो एज प्रोफाइल है उसको भी कम कर रहे हैं और बहुत सिस्टमेटिक ऑर्गेनाइज तरीके से कर रहे हैं, उसमें लोगों के अंदर थोड़ा जोश और उमंग पैदा हो रहा है। एक तो लॉन्ग टर्म पॉलिसी है, एक शॉर्ट टर्म पॉलिसी भी है, और हम अब तक तो ये कह सकते हैं कि वी आर मूविंग टुवर्ड्स अ पॉजिटिव डायरेक्शन, लेकिन और भी ज़्यादा हमें रिसोर्स भी चाहिए, और भी ज़्यादा बल भी चाहिए, और भी ज़्यादा लोग भी चाहिए, और भी ज़्यादा कार्यकर्ता चाहिए, इसलिए हम गांव गांव घूम रहे हैं और लोग जुड़ रहे हैं।
2021 में मतलब कुछ उम्मीद की किरण आपको लग रही है? ऑफ कोर्स, ऑफ कोर्स। थैंक यू सो मच।